Yes. Do you what is the most challenging aspect of a visit like this? Well, one of the most challenging aspects of such visits is the security concerns. Mm. If you remember, President Obama was the chief guest at our Republic Day parade, and he was sitting at Rajpath for 2 hours. So it's a huge responsibility of the host nation to guarantee security, and that kind of assurance has to be accepted by the visiting country. And particularly, if you look at in respect of the American president, we know the kind of security apparatus they have. And even then, they decide to visit India, stay for overnight. I don't think any American president has stayed overnight in Pakistan or many other country. So therefore, the confidence of your security setup also is a big challenge. And I think India has allayed all the tensions of the world leaders as far as security in India is concerned. And therefore, the security apparatus of the American president being in place. But our security agencies also have a huge challenge to ensure that the visit passes off peacefully and the full security is there. So that's one of the main challenges. And the other challenge is, of course, which Ambassador Wadhwa was saying, is organizing the visit nitty-gritty behind the scene. There are so many issues which have to be resolved. And those issues include the kind of joint declaration you prepare. And a lot of work has to undergo prior to the visit. I don't think any contentious issues are left for the top leaders. There may be very few issues which will be referred to the two top leaders. By and large, things are sorted out beforehand. And that also is a big challenge for the diplomats on both sides. Plus, the missions also. The American mission in India must be working overtime for the last so many months. Similarly, Indian mission in Washington also must have been working very hard. Apart from that, look at the arrangements which the Gujarat government has made. Mobilizing people, making arrangements. All these things make the visit a success. But, anything going wrong, you can imagine how the implications would be. So therefore, high-profile visits are always a big challenge, which India has been accepting over the years in respect of all the world leaders. I think, by and large, all the world leaders who have visited India, they have appreciated their visit to India, their stay in India, and the kind of hospitality they have enjoyed. And all these things make India a very safe place for the visit of foreign dignitaries, particularly the American presidents, and they have enjoyed their visit. And I remember President Clinton, whose visit was a landmark visit, and he, when he returned to India later on as an ex-president, he still remembered those moments which he enjoyed during his stay in India. So I think it's a fascinating experience for the world leaders when they visit India. But India has been a great host. Absolutely. India has been a great host. And there is also a lot that goes into visits like this, is something that you touched upon previously as well, Ambassador Wadhwa. That having been said, how much of scope is there for last minute changes and for something spontaneous? Well, there's always a scope to do something at the last moment if both leaders agree. Mm. And that normally happens when you have the official level talks and the end of it, or in the one-to-ones which happen between them. If there is something which they feel is important and should be reflected in the joint declaration, for instance, that could happen. Although I must confess that it's, taking it into an MOU is a bit far-fetched, because soon after the talks, if you try and redraw an agreement, it gets to be almost impossible. So therefore, as far as a joint declaration is concerned, yes. As far as a statement to the press is concerned, yes, that declaration can be made. So a paragraph here and there can be changed, that or can be added or subtracted. That's right. Right. But you were saying, sorry. So that is so possible, think, but as far as an MOU is concerned, it may be not. It may be difficult, because you have to then get into the text, and then you have to, it takes time to do that. And you'll have to get into the nitty-gritties, and that of course takes time, and that's something that we understand as well. So, Mr. Sinha, as far as this visit is concerned, do you believe that there are any set goals between India and the United States, or are we going to take this as it comes?
Of course, one set goal is the changing environment in our region and the specific roles that each of us expects the other to do. So it's not a matter of MOU and agreement on this, but a better understanding of, with the American withdrawal from Afghanistan, what is going to happen, and with the changing scenario in the South China Seas, what does we expect India to do, and how does India and the USA work together? I think, and as you know, recently, thanks to good cooperation between India and the United States and other countries, a Chinese ship carrying autoclaves for Pakistan was stopped at Kandla port based on information received, because this transaction was against the agreements of the nuclear suppliers group. So, you know, there are various things that happen with the two leaders, which are then reflected in the agencies working under them, which is why I'm not a great one for only looking for big ticket agreements and MOUs, but also on how to deepen these cooperation much better so the two countries can work together. You know, Ambassador Wadhwa, let's go into a little bit of detail as far as the Indo-Pacific is concerned. What can we expect there? We've seen tremendous cooperation between India and the United States really in the Indo-Pacific, but the Americans' idea of the Indo-Pacific and India's idea of the Indo-Pacific is a bit different. So, do you believe that that could be a problem, a challenge really between in the bilateral ties, or do you believe that the Indo-Pacific is going to make us stronger? I think there is a lot of convergence now between India and the United States as far as the geography of the Indo-Pacific is concerned, as far as the focus of the Indo-Pacific is concerned. And of course, you know, while the Indian focus would be on the Indian Ocean side, the United States focus would be on the Pacific side. But at the same time, both would expect each other to play a role and complement each other. No country can do this alone. This is a vast scope, vast expanse of the oceans. And at the same time, there is requirement to take other countries along as well. So you take the ASEAN, for instance. Both India and the United States have been working together to raise maritime domain awareness, for instance. India has been working with other countries like France, for instance, where we've been signing interoperability agreements. We've signed interoperability agreements with the United States, preparing to do so with Japan and Australia. And working together, all these countries working together, would be able to ensure that activities which are inimical to peace and security in this region and which disturb the order of free and open Indo-Pacific, they are not allowed to progress further. So on that, this understanding has deepened, and we are going to take this forward in terms of what concrete actions can be taken in future so that both sides can gain from it. But there is no doubt about it that the United States clearly sees India as a front role country now in this region to make sure that the freedom of navigation and overflights and also the other aspects of keeping peace and order in the Indo-Pacific is taken forward. In that, India will definitely continue to play a very big role. India itself has assumed that role because it affects our security directly. We know that following what has happened in the South China Sea, a similar situation should not arise in the Indian Ocean. And it is in our interest as well to make sure that we work together with the United States, with other like-minded countries, to keep that balance. Right. You know, Shakti Sinha, you wanted to add something? Yeah, in the sense that, you know, with, as Anil rightly said, there's a greater convergence now. Is no longer just Hollywood to Bollywood, but looking at the Western Indian Ocean also, Gulf particularly, with America now withdrawing from the Gulf, USA now has clearly signaled it wants India to have a larger role in the Gulf. So now that President Trump sees this as a commonality between all of us, so in that sense, as I said, going forward, the more conversations you have, greater convergence of interest and going forward is there. बिल्कुल आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का कारवां
बढ़ता चला जा रहा है और सड़क के किनारे आप देख रहे हैं कि बड़ी संख्या में लोग मौजूद हैं, कोई भी एक जगह नहीं है जहां कोई आदमी नहीं खड़ा है। और अभी हम तस्वीरों में देख रहे थे कि कुछ लोग केक भी काट रहे हैं, कई लोग डोनाल्ड ट्रंप और नरेंद्र मोदी का मुखौटा पहने हुए हाथ भी मिला रहे हैं, पोज कर रहे हैं तस्वीर के लिए। तो निश्चित तौर पर डोनाल्ड ट्रंप ने जो सोचा होगा और वैसा दिख रहा है, सड़कों पर कम से कम वैसी ही भीड़ दिख रही है और नेता अंत में नेता ही होता है। और अभी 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 एक तस्वीर आई है जो डोनाल्ड ट्रंप ने साइन किया है साबरमती आश्रम में, उस साइन सिग्नेचर में उन्होंने कहा है कि टू माय ग्रेट फ्रेंड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, थैंक यू फॉर दिस वंडरफुल विजिट। मतलब निश्चित तौर पे जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं अभिभूत हैं इस यात्रा से। और मुझे पता है कि पहले वे साबरमती आश्रम जाने का कार्यक्रम छोड़ना चाह रहे थे, बहुत मशक्कत करनी पड़ी लोगों को समझाने में उनको कि साबरमती आश्रम का एक सांकेतिक महत्व है पूरी दुनिया के लोकतंत्र के लिए। और इसलिए अंत में वो लास्ट मोमेंट में वो तय हुआ कि साबरमती आश्रम डोनाल्ड ट्रंप आएंगे और वहाँ आकर उन्होंने वंडरफुल ट्रिप के बारे में लिखा है। केवी साथ हमारे साथ हैं, ट्रिब्यून के संपादक हैं और ट्रिब्यून में वे विदेश मामलों पे गहरी पकड़ रखते हैं। केवी प्रसाद, आप बताइए कि जिस तरह का आपको अंदाज था स्वागत का और जिस तरह से रिएक्शन आ रहा था जहाज के अंदर से भी डोनाल्ड ट्रंप का कि मैं आ रहा हूँ, हिंदी में उन्होंने ट्वीट किया और प्रधानमंत्री ने उस ट्वीट के बाद तुरंत लिखा अतिथि देवो भव, तो यह जो जेस्चर है डोनाल्ड ट्रंप का और प्रधानमंत्री का, इस जेस्चर को इस हाइटेंड मोमेंट के बीच में आप कैसा मान रहे हैं? देखिए, जिस तरह की आज की तरह है कि ट्विटर पे काफ़ी अदला बदली होते हैं नेताओं के बीच, और उसी ठीक उसी अंदाज से राष्ट्रपति ट्रंप चलने से पहले जब उन्होंने अपना हिंदी में संदेश भेजा, तो जाहिर है कि भारत की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जैसे हमारी रीत है अतिथि देवो भव, तो एक हम उनको अतिथि को भगवान के स्वरूप में मानते हैं ऐसा जिक्र किया है। और आपको याद हो कि 2016 में जब ट्रंप अपने आप को पहली बार राष्ट्रपति के चुनाव में उतारा था, उन्होंने एक वहाँ पे जब इंडियन कम्युनिटी के साथ एक मीटिंग थी, तो वहाँ पे उन्होंने एक टैग लाइन दिया था जो कि कहा अब की बार ट्रंप सरकार। तो वो उन्होंने उस वक्त, चूँकि उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब वो चुनाव में लड़े थे, तो अब की बार मोदी सरकार की जो बात हुई थी वहाँ से लेके एक टैग लाइन का शुरुआत की। तो जिसकी जिक्र आप शुरू से कर रहे हैं और इसकी बात भी किए, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वो अपना व्यक्तिगत मित्र मानते हैं और पहली मरतबा वो भारत आए हैं राष्ट्रपति बतौर, इससे पहले वो अपने बिजनेस के सिलसिले में ज़रूर 2014 में शायद उन्होंने भारत आए थे, और तब से लेकर अब तक उनको भारत की अपनी उनकी अपनी समझ है। और चूँकि अमरीकी राष्ट्रपति की खासियत ये है कि जैसे वधवा साहब भी बता रहे थे, वो खुद ही इतना सक्रिय रहते हैं ट्वीट पर, तो कई बारी तो शायद उनके अपने जो फॉगी बॉटम जो कि उनका हमारे साउथ ब्लॉक के बराबर है, उनके ऑफिशियल्स को भी नहीं पता लगता है कि अचानक पॉलिसी में क्या तब्दीली हो रही है वो, क्योंकि खुद, और अगर आप उनकी किताब के बारे में, बॉब वुडवर्ड ने एक किताब लिखी फियर, उसमें उन्होंने एक जिक्र किया था जब उनको राष्ट्रपति ट्रंप से कहा गया कि आप थोड़ा अपना ट्विटर पर ध्यान रखिए, तो उन मतलब ये ना कह के कि ज़्यादा, तो उन्होंने कहा दिस इज़ माई एम्पलीफायर लाउड स्पीकर टू द वर्ल्ड, तो वो खुद उस पर सक्रिय रहते हैं। तो शायद उसी के ज़रिए, और आने पिछले 3 दिनों से लगातार वो हर जगह अपने खुद इलेक्शन रैली से खुद कहा कि मैं भारत जा रहा हूँ और बहुत उत्साहित हूँ, क्योंकि उनको लग रहा था कि जो भव्य स्वागत उनके लिए कहा गया, अब वो ठीक उसका अंदाज़ ले रहे होंगे। बिल्कुल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी यही अंदाज़ है, वो भी लोकल लैंग्वेज में जहाँ भी जाते हैं, अगर मालदीव में गए तो मालदीवियन में, श्रीलंका में गए तो श्रीलंकन में, अगर वो अफ्रीका के किसी देश में गए और किसी संयुक्त अरब अमीरात में गए तो वहाँ के लैंग्वेज में वो ट्वीट करते हैं। और निश्चित तौर पे हमको लगता है कि वहाँ के मीडिया को काफ़ी सहूलियत होती होगी उस भाषा को समझने में। और उसके अलावा जो एक सबसे बड़ी बात यह है कि जो हाउडी मोदी में जो हुआ, ऐसे तो प्रधानमंत्री जहाँ भी जाते हैं वे अपने देश की जनता को संबोधित करते हैं, डायस्पोरा को संबोधित करते हैं, और यह एक यूनिक जो पब्लिक डिप्लोमेसी का उन्होंने तरीका खोजा 2011 में सरकार में आने के बाद, तो यह एक अपने आप में यूनिक था, पहले लोगों को आश्चर्य भी हुआ। लेकिन जो हाउडी मोदी में हुआ, हाउडी मोदी में जो हुआ वो सबके लिए आश्चर्यजनक था कि भारत की जनता, भारत के वहाँ रहने वाले लोग, और उसमें अमेरिका के राष्ट्रपति को आप बुला रहे हैं, और वह जो एक क्षण था और यह जो अभी थोड़ी देर के बाद ये क्षण आएगा, इन दोनों में शक्ति सिन्हा आप क्या फ़र्क देखते हैं? देखिए, वो
ह्यूस्टन में जो हाउडी मोदी हुआ था, हम भारतीय कहते हैं, अधिकांश उसमें से अमरीकन नागरिक थे, अमरीकी नागरिक थे। हाँ, बहुत सारे एनआरआई होंगे, बहुत सारे वहाँ के जो वहाँ वोटर्स हैं जी, समझ ना, वोटर्स के लिए था। तो वहाँ एक सिग्नल देना था कि हम सब साथ हैं, और इसलिए वहाँ हर पार्टी के लोग आना चाहते थे, ना केवल ट्रंप के साइड के लोग। यहाँ हम दुनिया को दिखा रहे हैं, अमेरिका को दिखा रहे हैं कि भारत में ट्रंप के प्रति और अमेरिका के प्रति कितना प्रेम है। अब मुझे लग रहा था, शुरू में लगा कि 2-4 किलोमीटर भीड़ होगी, वही बहुत होता भारत के लिए। अब आप देख रहे हैं पिछले एक घंटे से ज्यादा अब हो गया है, साबरमती आश्रम 10 ही मिनट था, 12 बजे। हाँ। अगर आप देख रहे हैं कितनी भीड़ है दोनों साइड में अभी भी सड़क पर, मेरे ख्याल से भारत में ऐसा भीड़ सड़क पर देखे हुए कई दशक हो गए होंगे, इतने लोग सड़क पर आके खड़े हो रहे हैं। तो इसीलिए मेरे ख्याल से दोनों इवेंट में ये काफ़ी फर्क पड़ रहा है, अगर आप देखेंगे तब। हाँ, ये इसका जरूर असर अमेरिका में जो भारतीय हैं, इंक्लूडिंग जो अमरीकी नागरिक हैं, उन पर जरूर पड़ेगा कि ट्रंप आए, उनका इतना भव्य स्वागत किया गया, भारतीयों ने इतना प्रेम से ट्रंप से मिला, उनको जरूर अच्छा लगेगा इसके बारे में, और शायद ट्रंप को फायदा भी उसमें से हो जाए। लेकिन अनिल वाधवा, आप ये बताइए कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह एक स्टाइल चुना इंडियन डायस्पोरा को एड्रेस करने का, और हाउडी मोदी में तो वहाँ के राष्ट्रपति भी शामिल हो गए, तो इंडियन डायस्पोरा जो जहाँ भी रहती है, जिस देश में भी रहती है, उसके प्रभाव में क्या कोई बढ़ोतरी हुई होगी, या आपको लगा, आप तो इंटरेक्ट करते रहते हैं लोगों से, तो क्या फ़र्क पड़ा है जो विदेश में हमारे भारतीय रहते हैं? एक सेंस ऑफ प्राइड जो होती है जी डायस्पोरा में, वो देखने को मिल रही है, उसका ज़्यादा इजाफा हुआ है पिछले कुछ सालों में। वो इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जहाँ भी जाते हैं, कोशिश करते हैं कि डायस्पोरा को संबोधित करें, और इससे क्या होता है कि वो प्रधानमंत्री को सुनते हैं, और देश के बारे में जो बातें उनको बताई जाती हैं उससे उनको प्रोत्साहन मिलता है। और हाउडी मोदी में हमने देखा कि क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी के साथ में प्रेसिडेंट ट्रंप भी शामिल हुए थे, तो ये प्रोत्साहन ज़्यादा था। जो डायस्पोरा है यूनाइटेड स्टेट्स में, उसके लिए एक बहुत बड़ी बात है कि प्रेसिडेंट यूनाइटेड स्टेट्स का उनके इस सम्मेलन में तो उसने शामिल हुए और उनको संबोधित किया, और उनके बारे में अच्छी चीज़ें भी कही उन्होंने। तो अभी जो इवेंट होने जा रहा है मोटेरा में, ये अहमदाबाद में, हम देखेंगे कि ये जो झलकियाँ जो बाहर दिखाई जाएंगी लोगों को, और इसमें कोई संदेह नहीं कि बाहर भारत का डायस्पोरा इसको ज़रूर देखेगा, इतना बड़ा जनसमूह जो है उससे भी प्रोत्साहित ज़रूर होगा। लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का कारवां मोटेरा स्टेडियम की तरफ पहुंच गया है, उसके नज़दीक ही पहुंच गया है। आप देख रहे हैं कि वहाँ पुलिस की कतार खड़ी है। पहले पहुँचेंगे, ट्रंप बाद में आएंगे। तो प्रधानमंत्री चूँकि मेज़बान है, तो मेज़बान निश्चित तौर पर पहले पहुँचता है, और उसके बाद मेहमान का स्वागत करना है उनको। तो जिस तरह का मेहमान, आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी भावनाओं को छुपाते नहीं, भावनाओं को बढ़ाकर बोलते हैं और एक्साइटमेंट फील कराते हैं आपको कि वे कितने एक्साइटमेंट हैं। केवी प्रसाद, ये जो हाउडी मोदी 2, जिसको कह सकते हैं हम कि हाउडी मोदी 2 इंडिया में हो रहा है, जो इंडिया के जो लोग हैं, इंडिया के लोग इसको बारे में क्या समझ रहे हैं, कैसे इंडिया के लोग देख रहे हैं? मेरे ख्याल से दोनों में एक फ़र्क ज़रूर है। हाउडी मोदी एक, जैसे कहा गया, एक भारत और भारतीय मूल के नागरिक जो कि अमेरिका में थे उनके बीच में एक था, और वहाँ पे राष्ट्रपति ट्रंप को आमंत्रित किया गया था। यहाँ पे विशेष स्तर एक अतिथि के लिए एक पब्लिक रैली रखी गई है, जो कि जैसे कि है कि 1 लाख से ज़्यादा इस स्टेडियम की कैपेसिटी है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम इसका नाम करार दिया गया है। तो जाहिर है कि इसमें काफ़ी सारी उत्साह उस तरह से देखी जाएगी, और ये एक पॉलिटिकल मैसेज भी है कि भाई आप इंडिया में इतनी बड़ी एक राष्ट्रपति को स्वागत कर रहे हैं, और नेशनल लेवल पे उनका स्वागत हो रहा है। राष्ट्रपति ट्रंप को रिसीव करने, जैसे प्रधानमंत्री पहुंचे एयरपोर्ट, वहाँ से गए हैं साबरमती होते हुए, अब मोटेरा पहुँच रहे हैं। तो ये सब एक इसका थोड़ा सा, इसको मैं अलग देखना चाहूँगा। हाउडी मोदी एक ज़रूर एक 2014 में जो शुरू हुआ था, अगर आपको याद हो, न्यूयॉर्क में जो प्रधानमंत्री पहली बारी गए थे, जब वहाँ पे इंडियन डायस्पोरा को एड्रेस किया था, वहाँ का एक्सटेंशन होते होते और उस तरह की कई सारे इवेंट्स, कई सारे डायस्पोरा से आउटरीच रही है भारतीय, जब भी राष्ट्रपति, माफ़ कीजिएगा, प्रधानमंत्री गए हैं अलग अलग, चाहे वो
हॉलफोन से आगे ऑस्ट्रेलिया में, वेम्बली में, लंदन में या अलग अलग जगह पे, तो ये उनकी एक जिसे कहते हैं ट्रेडमार्क रहा है कि पहले होता था आमतौर पे कि जो इंडियन कम्युनिटी के साथ आउटरीच होता या तो इंडियन डिप्लोमेट्स के जो एक सेलेक्ट एरिया में हो जाता था या इंडियन एम्बेसी या इंडियन मिशन के हेडक्वार्टर्स में होता था या बहुत हुआ तो कई उसी होटल में जहाँ राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री रुके हैं वहाँ के एट्रियम में मुलाकात हो जाती थी। ये हट के ये जो नई प्रक्रिया शुरू हुई ये प्रधानमंत्री मोदी जी की विशेषता है। अनिल वाधवा, जो हाउडी मोदी में तो अमेरिका में थे प्रधानमंत्री और अमेरिका की जनता को, अमेरिका में रहने वाले भारतीयों को संबोधित कर रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप यहाँ हैं, भारत में हैं, भारत की जनता के सामने वो संबोधित कर रहे हैं, तो एक असर भारत पर भी होगा जो घरेलू स्तर पे जो भारत के लोग देखेंगे, और दूसरा असर क्या आपको नहीं लगता है कि पाकिस्तान और चीन जो हमारे बगल का पड़ोसी है उस पर भी कुछ ना कुछ मैसेजिंग होगा इसके इस पूरे कार्यक्रम का? हाँ, ज़रूर मैसेजिंग तो होगा, क्योंकि इतनी बड़ी रैली जो हो रही है और एक गैदरिंग, इतनी बड़ी जो गैदरिंग है स्टेडियम में, इस तरह की गैदरिंग पहले कभी हुई नहीं है। मुझे तो कुछ याद नहीं कि इस तरह की गैदरिंग हुई हो, और इसका असर ज़रूर पड़ता है, दर्शाता है कि भारत और यूनाइटेड स्टेट्स के संबंध अब बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर चुके हैं और ये कॉन्फिडेंस आ गया है लीडरशिप में कि एक साथ मिलकर इतनी बड़ी रैली को वो दोनों एड्रेस करें। नहीं, लेकिन जो मैं सवाल पूछ रहा था, पाकिस्तान और चीन जो बगल में पड़ोसी हैं हमारे, वे भी काफ़ी ध्यान से देख रहे होंगे। शक्ति सिन्हा, आप बताएं कि क्या पाकिस्तान और चीन के कुछ महसूस हो रहा होगा, मैसेजिंग है उसके लिए भी? बहुत ही, आप एकदम सही कह रहे हैं, अवश्य मैसेजिंग होगा उनके लिए। अगर आप दुनिया में जैसे आप देखेंगे, जैसे मैंने पहले भी कहा है, अफगानिस्तान के साथ समझौता हो रहा है यूएसए का तालिबान के साथ, पाकिस्तान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है उस देश में, वो भी अच्छा। साथ साथ ट्रंप पाकिस्तान को कई बार बुरी शब्द कहे हैं, अशब्द कहे हैं कि आपके यहाँ सब टेररिस्ट आते हैं, आपके यहाँ हंगामा होता है, आप हमसे पैसा लेते हैं, तो इसीलिए आप देखेंगे। और चीन के साथ तो अमेरिका का स्ट्रेटजिक कॉम्पिटिशन हो ही रहा है, जिसमें चीन और अमेरिका और भारत साथ है, तो अवश्य जब ट्रंप अभी बात करेंगे तो भारतीय नागरिक से बात करेंगे, अमेरिकी से बात करेंगे और पड़ोसी देश के साथ वो मैसेज करेंगे। There you can get a glimpse of the stadium itself. It looks magnificent. The stadium is packed with people. It truly looks like a world-class stadium, the world's biggest cricket stadium. This, the Sardar Patel Stadium, which is in Ahmedabad, also known as the Motera Stadium. Of course, several cricket matches will be played here in this stadium, and it looks like a magnificent structure as we look at it right now. The Prime Minister, of course, reached the stadium a short while ago, and the President of the United States too has now reached the stadium. They will both be heading inside the stadium where they will address the gathering. These are live visuals that you can see on your screens there. There you can see President Trump with the Prime Minister Narendra Modi. They have both entered the stadium now where they will go and address the gathering. A gathering of over 1 lakh people who have assembled there within the stadium itself to take a look at the U.S. President, the visiting U.S. President, as well as the Prime Minister, and also hear them and see what they have to say there as well. So, you know, Shakti Sinha, as far as the kind of messaging that we were talking about, really, what kind of messaging are we going to see for the rest of the world as well, not just Pakistan and China and the region? For instance, Russia, you know, close allies on the defense, on the defense side, there are some defense deals that are likely to be signed during this visit. Is Russia at some point in time going to be, you know, weary of what's happening? Russia has been weary for some time, but it's very paradoxical. On one hand, Trump has made an effort and Russia has also made an effort to get together, but the US system as such does not see Russia in positive terms. Russia has also become a partner of China largely on matters. And yet Russia remains a very large defense supplier of India because our platforms are Russian-based. You can't simply replace them overnight. Now we are diversifying by going to a lot of American technology, which has been mentioned. We are going in for more and more Seahawks, Apaches, air defense systems, anti-submarine and anti... So a lot of things are on the anvil now. So obviously the messaging is not one clear messaging that 1, 2, 3, 4, but indicating shifts happening in the global geostrategic environment and how India and United States would be working together more and more, especially in the Indo-Pacific with countries like Japan and Australia, but also Singapore and Indonesia.
So gradually a new constellation of forces is emerging, not so much in an offensive manner, but in a manner which wants to maintain the existing arrangements, wants to maintain the rule of law on the seas. So in that sense, but all of it obviously will not be there in one speech, but as a matter of the engagement between these two countries progressively over the last couple of years, which has been happening. Right. You know, K.V. Prasad, let's not forget at the end of the day, it's an election year really in the United States. And do you expect some kind of messaging really for his constituency back home during this visit? There will be both subtle and not so subtle messages out here, especially so when the Democratic field is highly competitive. And if you just witness what happened in the Nevada caucus, I think Bernie Sanders made a huge comeback and now he's the front runner, which is again bruises the Democratic parties within because they already have a lot of problems. Last term too, if you remember, Bernie Sanders was almost leading till Obama and the administration, kind of the senior Democratic Party leaders got him around and Clinton was made the... So I think for the Republicans, it is very clear it is Donald Trump who's seeking the re-election and he seems to be heads up right here. Because the Democratic field is not clear. For him, that's where it looks like. And he would not like to lose an opportunity to send home the message that he wants to send from here. And don't forget, we have a sizable diaspora and NRI community and many Indian Americans who are not just voters, but some of them are active on the Hill. We had last time 4 members who come from the Indian American community who became members of Congress. So I think that's the Indian involvement in American politics has, it's not just at the Congress level, it's right up to the districts and primaries. If you go in the sense the district councils and the counties, you find a lot of Indian Americans taking active part in local politics within the counties too. So I think all that is adding, and if my understanding is correct, a sizable population which India was, Indian Americans were earlier pro-democratic party, which has changed over the last few years. The composition has tilted and they are now increasingly looking towards Republicans. So it's that shift is what Trump would like to encash to whatever, even though in terms of population, they may not be more than 4 million, but every vote counts, and especially in the swing states. Absolutely, every vote counts. So that having been said, Anil Wadhwa, with an eye on the elections in November 2020, what is on top of the agenda as far as President Trump is concerned during his India visit? Clearly, he wants to take something back. Clearly, he would like to take something back. And I think what he would like to take back is primarily an increased understanding with India as an important country in the region, as the largest democracy in the world. And he would also like to take back some deliverables. These obviously have been lined up. You know, prior to the visit, there have been reports about agreements and MOUs with regard to defense and energy, etc., which we are bound to see at the end of the visit. But at the same time, a very important understanding which will be reflected in our joint communique about the two countries working together and taking this relationship forward. And this would signal importantly, not just to his own committed voters back home, but to the others who are not committed so far, the fact that Trump has been a successful leader as far as the world is concerned will show clearly that he's able to take together countries like India with the United States. Stadium ka drishya hum dekh rahe hain, stadium ke andar ka, aur jab do bade neta hon, duniya ke do sabse bade loktantra ke सबसे सर्वोच्च नेता हों और वो इतनी बड़ी भीड़ जब देखें तो निश्चित तौर पे वे भी काफ़ी मुग्ध होंगे इस भीड़ को देख के. और जो ख़ास बात ये नज़र आ रही है कि सबके सर पे एक सफ़ेद टोपी है, बहुत सारे लोग सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं, जो क्रिकेट का एक माना जाता है कि वो ड्रेस होता है सफ़ेद रंग का. तो ये दिख रहा है कि क्रिकेट स्टेडियम में डोनाल्ड ट्रंप है. हालांकि अमेरिका में क्रिकेट शायद ही खेला जाता है, लेकिन निश्चित तौर पे ये क्रिकेट जैसे स्टेडियम का माहौल दिख रहा है. एक बात मैं जानना चाहूँगा, समझना चाहूँगा, शक्ति सिन्हा, आपको वाजपेयी जी के करीब रहने से मनस्थिति का थोड़ा पता होता है कि जो नेता होते हैं, जो बड़े नेता होते हैं जिनका एक प्रभाव होता है, वो किस तरह से सोचते हैं. जब डोनाल्ड ट्रंप ट्वीट कर रहे थे कि 7 मिलियन लोग आएंगे,
10 मिलियन लोग आएंगे, तो क्या वे यह एक दबाव, जैसे जितने बड़े बार्गेनर है वो व्यापार के मामले में, क्या वे भारत के ऊपर भी दबाव बना रहे थे कि देखिए आदमी कम नहीं होने चाहिए? ये एक अच्छा तरीका है देखने का कि दबाव डाल रहे थे, पर जैसा आपने सही कहा, इतने लोगों को देख करके कोई भी राजनेता होता है, इतनी अगर भीड़ देखता है तो बहुत प्रोत्साहित फील करता है, जोश आ जाती है उनको। और जैसे ट्रंप साहब जब यहाँ देख रहे हैं तो ये भी देख रहे कि भारतीय जो अमेरिका में उन पर क्या दबाव पड़ेगा, बिल्कुल, क्योंकि अमूमन भारतीय, जैसे अभी कहा गया, अमेरिका में जो डेमोक्रेटिक पार्टी को वोट देते, पिछले चुनाव में भी एवरेज हम लोग ने काफ़ी भारतीयों ने वोट ज़्यादा किया है क्लिंटन को, बहुत बड़े मार्जिन से ट्रंप पर। अब ट्रंप को मौका मिल रहा है उसको थोड़ा घटाने का, और क्योंकि 40 लाख भारतीय वोटर अगर अमेरिका में हैं, उसका असर उन पर ज़रूर पड़ने वाला है, देख करके कि हाँ ट्रंप भारत के साथ अच्छी दोस्ती करता है, भारत में ट्रंप बहुत लोकप्रिय हैं, और देयरफॉर कई डेमोक्रेटिक वोटर्स ऐसे होंगे जो बोलेंगे असेंबली में तो या कांग्रेस में हम वोट दे देंगे डेमोक्रेटिक पार्टी को, प्रेजिडेंशियल चुनाव में हम वोट दे देंगे ट्रंप को। ज़रूर वो भी उनके दिमाग में होगी, वो दबाव डालने के लिए और ये भीड़ देखने के लिए, और उस गर्मी में सबको सफ़ेद टोपी पहनना पड़ा, धूप बहुत तेज़ है, बट लोग बैठे हुए हैं, हंस रहे हैं, खुश हैं, इसका भी प्रभाव जरूर पड़ेगा। निश्चित तौर पे जिस तरीके का माहौल है यहाँ पे, दुनिया का कोई भी नेता देखेगा तो वो मुग्ध होकर रहेगा कि किस तरीके से इतने लोग हैं। आप से मैं पूछूंगा अनिल वाधवा, कि जो सुनने में आया कि हाउडी मोदी के पहले 14% वोट का जो सर्वे हुआ, अमेरिका में सर्वे लगातार होते रहते हैं वहाँ के इलेक्शन लोगों की मनस्थिति के बारे में, एक नेता की लोकप्रियता के बारे में, तो 14% लोकप्रियता पता चली कि अमेरिका के भारतीय जो हैं वो 14% वोट देंगे, और हाउडी मोदी के बाद वो 4 गुना बढ़ गया, मतलब 56% जो इंडियन है वो इसको डोनाल्ड ट्रंप को पसंद करने लगे। तो क्या लगता है कि ये जो आयोजन देखेंगे अमेरिका के लोग, इस आयोजन के बाद वो 56 कुछ और आगे बढ़ सकता है? देखिए ये सब डिपेंड करता है कि किस तरह से लोग इसको लेते हैं, लेकिन अब ये पोस्टर्स की बात अलग है और एक्चुअली वोट्स किस तरह से ट्रांसलेट होते हैं वो अलग है, लेकिन एक सर्वे ये भी था कि पिछले जो इलेक्शन हुए थे उसमें भारतीय वोटरों ने 80% जो है वो दूसरी पार्टी को वोट दिए थे, तो अब चूँकि भारतीय मूल के लोग ज़्यादातर डेमोक्रेट्स को इसलिए पसंद करते हैं कि उनकी पॉलिसी थोड़ी लिबरल है और इमिग्रेशन के लिए ज़्यादा टाइट नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों में भारतीय मूल के लोग जो हैं वहाँ पर जो बसे हुए हैं उनके पास अब थोड़ी प्रॉस्पेरिटी आई है, थोड़ा कॉन्फिडेंस आया है, और इसलिए वो ये भी चाहते हैं कि जो दूसरी पार्टी है रिपब्लिकन पार्टी है उसको सपोर्ट किया जाए, तो काफ़ी लोग शिफ्ट हो रहे हैं। अच्छा, तो उस तरह से अगर देखा जाए तो ये जो आने वाला इलेक्शन है ये दर्शाएगा कि कितना शिफ्ट हुआ है, और अभी से लेकर के जब इलेक्शन होंगी उसके बीच में कितना फ़र्क पड़ेगा, इस विज़िट के इस विज़िट के बाद कितना फ़र्क पड़ेगा और कितना प्रभाव पड़ेगा, ये सब जो जमघट है हमारे मोटेरा स्टेडियम इसको देख कर उस पे निश्चित तौर पे लाख टके का सवाल है। केवी प्रसाद, आपने भारत में भी बहुत चुनाव कवर किया है और अमेरिका के चुनाव पर भी आप काफ़ी पैनी नज़र रखते रहे होंगे, लेकिन जिस तरह से चुनाव का एक चुनाव की एक गतिशीलता होती है, उस चुनाव की गतिशीलता में भारत में आप देख रहे हैं कि राज्यों में कुछ लोग अलग तरीके से वोट कर रहे हैं, केंद्र सरकार के लिए कुछ लोग अलग तरीके से वोट कर रहे हैं, तो अमेरिका के जो भारतीय हैं, जिस तरह से अनिल वाधवा बोल रहे थे कि अमेरिका के भारतीयों में प्रॉस्पेरिटी आई है, तो वे सिलेक्ट कर रहे हैं कि हम एक ही पार्टी के साथ न दिखें, तो क्या आपको लगता है कि यह डायनेमिक्स काम कर रहा है, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप का ये जो पूरा विजुअल देखेंगे और उसके बाद जो स्थिति बनेगी? देखिए, ये ज़रूर है कि इतनी भीड़ देखे तो काफ़ी लोग प्रभावित होते हैं, लेकिन जब वोटिंग की बात आती है तो स्थानीय मुद्दे हावी होते हैं, और हर आदमी कोशिश करता है, चाहे वो भारत हो या अमेरिका हो या कहीं भी हो, लोग अपने हित की बात सोच के ही वोट पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। और जैसे कि वधवा साहब भी कह रहे थे कि डेमोक्रेटिक पार्टी ज़्यादा प्रेफर्ड पार्टी रही थी इंडियन अमेरिकन्स को, लेकिन एक चीज़ और मैं आपके ध्यान में रखा कि जो सेकेंड जनरेशन अमेरिकन्स हैं, जो इंडियन अमेरिकन्स कहिए, वो अब ट्रेडिशनल फील्ड से हट के व्यवसाय में भी जा रहे हैं,
तो वो रियल एस्टेट में भी हैं, पेट्रोल पंप्स तो पहले से थी, उनके पास 7-Eleven शॉप्स भी हैं और कई सारे रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट्स चल रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में वो अपने आप को बसा रहे हैं। तो वो डाइवर्सिफाई हो रहा है कि जो एक भारत का एक जो पुराना रहा कि हाई सेक्टर हाई इनकम ग्रुप, चाहे वो टेक्नोक्रेट्स रहे हों, चाहे आपके आईटी सेक्टर के बाद में आए हैं डॉक्टर्स रहे, इंजीनियर्स रहे, जो कि बहुत भारत की तरफ से वहाँ गए और नाम कमाया है, उनके जो बच्चे आगे निकल रहे हैं, कुछ लोग तो गए हैं। और आप देख रहे होंगे कि पिछले कई सालों से हमने कई सारे भारतीय मूल के नाम कई मल्टीनेशनल कंपनीज में ऊंचे पदों में पहुंचे हैं और वो यहाँ से भी गए हैं, कुछ लोग वहाँ लोकल हैं। तो ये एक तो तब्दीली आती है वहाँ पे, क्योंकि लोकल, जैसे मैंने कहा कि मैं आपको जैसे याद होगा कि मैं करीब एक साल अमेरिकन संसद में मैंने काम किया और इंडियन कॉकस के साथ काफ़ी मैंने नज़दीक से वहाँ पे काम करने का मौका मिला। तो मैंने वहाँ नोटिस किया कि वो इंक्रीजिंगली अपने आप को अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के साथ जोड़ रहे हैं, जोड़ना जानते हैं, और वो भारत एक ज़रूर एक केंद्र बिंदु है, लेकिन सिर्फ भारत पे ही वो केंद्रित नहीं रह जाएंगे, वो भारत के आगे अपने हितों के, अपने जिस राष्ट्र में वो वहाँ हैं, कुछ लोग तो वहीं जन्मे हैं, तो वो उनकी हित और उनकी अपनी समझ उनकी अलग है। ये ज़रूर है कि वो सेकेंड जनरेशन है तो थोड़ा बहुत टग ऑफ आर्ट होता होगा भारत पे, है। निश्चित तौर पे शक्ति सिन्हा, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि ये जो स्थानीय मुद्दों की बात होती है, लेकिन भारतीय जो बाहर हैं उनके मन में दो बातें लगातार रहती हैं। जो मैं भी जहाँ गया हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा के दौरान, तो मैंने लोगों से बात की है, तो पता चलता है कि एक आतंकवाद का मुद्दा और एक चीन का मुद्दा, ये भारतीय लोगों के मन में भी छाया रहता है। और किसी ने किस तरह से एक जो एक डोनाल्ड ट्रंप ने एक माहौल बनाया, वह माहौल ऐसा बनाया कि वो आतंकवाद के मुद्दे पे भारत के साथ हैं और चाइना के मुद्दे पे भी भारत के रिजोनेट करते हैं वो। तो क्या यह जो फैक्टर है, और डोनाल्ड ट्रंप यहाँ आ रहे हैं, तो क्या ये फैक्टर आगामी चुनावों में काम नहीं करेंगे? ज़रूर करेगा, क्योंकि एक तो स्थानीय मुद्दे पर ज़रूर वोट पड़ती है, ऐसी कोई दो राय नहीं है। और स्पेशली अगर देखेंगे लोकल चुनाव जो होते हैं वहाँ स्थानीय मुद्दे बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है, बट नेशनल चुनाव में थोड़ा सा बदलाव आ सकता है। जैसे इंग्लैंड में देखा गया है, भारतीय अब तक लेबर पार्टी को वोट देते थे। मैं आपको एक पास शक्ति सिन्हाऊंगा, हमारे संवाददाता जो अभी वहाँ है मोटेरा स्टेडियम में, पंचानंद मिश्रा, वो कल से ही परसों से ही गए हुए हैं वहाँ और हमेशा एक एक पल की खबर हमके पहुँचाते रहे कि किस तरह से वहाँ तैयारियाँ हो रही हैं। और आज जो वो अपने सामने देख रहे हैं अमरीका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को, मिलेनिया ट्रंप को, इवांका को, सारी पूरी जो टीम है, तो क्या उनकी प्रतिक्रिया है? पंचानंद मिश्रा, आप बताइए, आपको क्या वहाँ सामने दिख रहा है, आप भी कैसा महसूस कर रहे हैं इस समय? देखिए, सबसे बड़ी चीज है अखिलेश जी की एक बहुत बड़ा जो एक इवेंट है उसका गवाह, उसके गवाह सभी लोग बन रहे हैं और भारत के लिए एक बहुत बड़ा मौका है। अब ठीक कुछ मिनटों बाद ही यहाँ पर अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप होंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ वो आएंगे यहाँ। उससे पहले अमेरिका के जो सुरक्षा एजेंसियां हैं वो पहुंची हुई हैं और साथ साथ उनके जो ऑफिशियल्स हैं वो भी यहाँ पर पहुंच गए हैं। स्टेज हमको ठीक सामने दिख रहा है, स्टेज एक बुलेट प्रूफ जो शीशे है उसके अंदर है और सिर्फ दो कुर्सियां उसके अंदर रखी हुई है, यानी कि ये जाहिर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप वहां पर होंगे और एक बहुत विहंगम इसको समारोह चाहिए बहुत वो यहां पर नजर आ रहा है। और उसके पहले मैं देखा किस तरह अहमदाबाद एयरपोर्ट पर जब वो उतरे, उसके बाद वो रोड शो, जो इंडिया रोड शो इसको नाम दिया गया था, वहां भारत की कला संस्कृति को उनको दिखाया गया और उसके जरिए होते हुए फिर वो साबरमती आश्रम पहुंचे। साबरमती आश्रम में जो गांधी जी के दर्शन है उनका उन्होंने परिचय लिया और उसके बाद अब ये पहुंच रहे हैं सीधे मोटेरा स्टेडियम। ये जो लगभग 22 किलोमीटर का स्ट्रेच है ये विशेष तौर पर डिजाइन किया गया था कि जब ट्रंप आएंगे तो भारत की जो सभ्यता है, संस्कृति है, उसकी उनको पहचान कराई जाएगी और ये सब तो यहाँ पर है ही। और ट्रंप यहाँ खुद कई बार पिछले तीन बार कम से कम वो बोल चुके हैं कि वो भारत आने के लिए उत्साहित है और यहाँ जो एक बड़ा हुजूम होगा उसको देखना चाहेंगे और रास्ते में लोगों ने उनका स्वागत किया। और देखिए स्टेडियम इस समय खचाखच भरा हुआ है, लोग ट्रंप के नाम की, नमस्ते ट्रंप नाम की कैप है उनको वितरित की गई है। ओके, अच्छा अच्छा, वो कैप ये सिर नजर आ रहे हैं, वो कैप पंचानन में, वो कैप पे नमस्ते ट्रंप लिखा हुआ है। जी हाँ, उसमें नमस्ते ट्रंप का है और लिखा हुआ है और उसमें जो भारत का झंडा है और अमेरिका का झंडा वो उसमें साफ देखा जा सकता है। और ये सारी कैप सभी लोगों ने लगाई हुई है, पूरा स्टेडियम एक रूप में नजर आ रहा है। और जो मोदी के नारे भी लग रहे थे कुछ देर पहले तक और सांस्कृतिक परफॉर्मेंस भी हो रही थी। और यहाँ देखिए गुजरात का माहौल कुछ अलग ही होता है, यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खास एक स्थान है तो लोग उनके प्रशंसक भी बहुत ज्यादा है। और जिनसे भी आप बात करें, हमने आपको रिस्पॉन्स यहाँ से भेजे थे, उनमें लोग ये जरूर कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने
भारत का नाम रोशन किया और भारत को उस दर्जे में लाए हैं जब वो अमेरिका से बराबरी में बैठकर बात कर सकता है। पहले के सालों में ऐसा नहीं था, तो ये एक नया बदलाव लोगों में देखने को मिलता है, लोगों में उत्साह देखने को मिलता है। और लोग ये भी कहते हैं जो भारत बाहर से अमेरिका से लोग कुछ ऐसे लोग मिले जो ह्यूस्टन में रहे, जो मेडिसन स्क्वायर के कार्यक्रम में भी रहे, वो ये कहते हैं कि भारत के जो पासपोर्ट है उसकी ताकत बहुत बढ़ गई, इंडियन डायस्पोरा की जो शक्ति है, जो वैल्यू है वो बहुत बड़ी है। तो ये अपने आप में एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग जो दर्शाता है। देखिए समझौते तो दिल्ली में होने हैं, जो पंचानंद ये बताए, यहाँ एक जो व्यक्तिगत मित्रता का भाव है वो नजर आता है और ऐसा लगता है कि भारत अमेरिका दोस्त नहीं है बल्कि व्यक्तिगत मित्रता यहाँ पर ट्रंप और मोदी की नजर आती है, उत्साहजनक माहौल है। अखिलेश जी, हाँ भारत, पंचानंद ये बताइए कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में लोग क्या करें, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डोनाल्ड ट्रंप को यहाँ लाने में सफल हुए, उनकी यात्रा कराई, पूरा साबरमती आश्रम ले गए और अब यहाँ दोनों नेता स्टेडियम में हैं, तो प्रधानमंत्री के अलावा डोनाल्ड ट्रंप के बारे में लोग क्या राय व्यक्त कर रहे हैं, उनके बारे में क्या बोलते हैं? देखिए लोगों का यह मानना है कि डोनाल्ड ट्रंप एक बहुत ही बेबाक व्यक्ति है और साहसी निर्णय लेते हैं, और यही कैसा कुछ मानना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में। जब आप डोनाल्ड ट्रंप की बात करते हैं लोग तुलना जरूर करते हैं यहाँ पर, ये हमने देखा है। और डोनाल्ड ट्रंप को लेकर लोगों में उत्साह भी है क्योंकि वो चार साल उनके हो गए और चुनावी वर्ष भी उनका है, तो लोग ये भी बात कर रहे हैं कि शायद चुनावी वर्ष है इसलिए डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर आ रहे हैं। लेकिन भारतीयों की जो बढ़ती हुई ताकत अमेरिका में है, और खासकर जो गुजरात कनेक्शन है, क्योंकि गुजरात में डायस्पोरा बहुत बड़ी संख्या में अमेरिका में है, तो गुजरातियों का जो नेचुरल कनेक्शन बनता है ट्रंप से अमेरिका से, वो यहाँ पर साफ देखा जा सकता है। और उसकी जो परिणति है वो उत्साह में दिख रही है। आमतौर पर अगर किसी समारोह में आप लोगों को बुलाएं तो जिस तरह का दावा किया जा रहा था कि 1,10,000 की कैपेसिटी है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ एक भी सीट खाली